अस्सलामुअलैकुम, इस्माइल बुक्स एंड स्टेशनर्स। इस वीडियो में हमारे पास जो है पपिट्स हैं, स्पिनर जो है पपिट्स में स्पिनर्स अवेलेबल हैं। ये आप देख सकते हैं, स्पिनर्स के अंदर भी पपिट्स हैं, आप देख सकते हैं। स्पिनर्स हैं इस पपिट्स के अंदर। इसका ऑर्डर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं, ये स्पिनर्स पपिट्स के अंदर हैं, अवेलेबल हैं। आप ये ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें के सबके सेम प्राइस हैं। इसका मैं साइज़ आपको बता देता हूँ। तकरीबन 2.3 इंच है, अप्रॉक्सीमेट 3 इंच बाय 3 इंच का स्पिनर है ये। आप ये ऑर्डर कर सकते हैं। आपको ऑर्डर का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे पहले जो हमने पपिट्स की वीडियो बनाई है वो भी आप देख सकते हैं। हमारे इसी चैनल पे मौजूद हैं तमाम वीडियोस। तो चैनल को लाजमी शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।